Hello student, my name is Priyanka Pathak. I am assistant professor at BBD University in Mass Comm department. So students, in this video lecture, you will study about the subject Principles of Communication. So here we start. So in this video lecture, we will cover the topic, what is communication, meaning of communication, definition of communication, process of communication, and elements of communication. So what is communication? Communication is not just an act, it is a process. The process of communication include transmission of information, ideas, emotions, skills, knowledge by using symbols, words, picture, figure, graph or illustration. Communication is an exchange of knowledge, ideas, belief, opinion, your emotions, your feelings to one another. Now, what is the meaning of communication? The English word communication is derived from the Latin noun communis and the Latin verb communicare, which means to make common. That means ki hame communicate karne ke liye hamare do logon ke beech mein ya group of people ke beech mein koi na koi cheez common honi chahiye. Like right now I'm giving lecture, then you will go through this lecture. So hamare beech mein communication hoga through this lecture. To common kya hai? Common ye hai ki I'm teaching principles of communication, that is a part, that is the subject of journalism and mass communication in first year, and you will be the student of journalism and mass communication first year. So the common thing is here is the subject principles of communication and the course, that is journalism and mass communication, which you will be pursuing. So communication in its simplest sense is a human relationship involving two or more persons who came together to share, to dialogue and to commune, or just to be together, say at a festival or a time of mourning. हम लोग जब भी कम्युनिकेट करते हैं तो किसी ना किसी रीज़न से या फिर कोई रीज़न नहीं भी होता है तो भी हम कम्युनिकेट करते हैं, और ये एक ह्यूमन रिलेशनशिप डेवलप करता है. कम्युनिकेशन से हम अपनी ह्यूमन रिलेशनशिप को डेवलप करते हैं और मेंटेन करते हैं. और अगर हम कम्युनिकेशन नहीं करेंगे तो जो हमारे रिलेशनशिप हैं वो आगे मेंटेन नहीं हो पाएंगे, ना ही डेवलप हो पाएंगे. और अगर हम बिल्कुल भी कम्युनिकेशन किसी से नहीं करेंगे तो वो जो हमारा रिलेशनशिप है वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, आप अभी स्कूल से जब कॉलेज में आते हैं तो आपके कॉलेज में नए फ्रेंड्स बनते हैं, राइट? तो अगर आप अपने पुराने फ्रेंड्स से कम्युनिकेशन प्रॉपर वे में रखोगे, कंटिन्यूस रखोगे, उनको मैसेज करोगे व्हाट्सएप पे, इंस्टा पे, फेसबुक पे, तो आप हमेशा टच में हैं उनसे. लेकिन सपोज आपने अगर उन्हें मैसेज करना बंद कर दिया, दैट मीन्स आपने उनसे कम्युनिकेशन बंद कर दिया, तो वो जो एक फ्रेंडशिप का जो आपका रिलेशनशिप है वो बहुत टाइम तक नहीं रहेगा. हो सकता है कि आप लोग बहुत सालों तक एक दूसरे से कम्युनिकेट ना करें, तो जो एक फ्रेंडशिप का रिलेशनशिप है उस पर आपका ब्रेक लग जाएगा. कम्युनिकेशन एनकंपासेस अ मल्टीट्यूड ऑफ एक्सपीरियंसेस, action and events, as well as a whole variety of happenings and meanings and technologies too. Meeting, conferences or even a procession thus can be a communication event. Newspaper, radio, video and television are all communication media, and journalists, news readers, advertisers, public relation persons and even camera crew are communication प्रोफेशनल्स. लाइक कम्युनिकेशन मीडिया अब आपका क्या है? न्यूज़पेपर है, रेडियो है, वीडियो है, टेलीविजन है, जो कि हमसे नहीं
एट अ टाइम वो एक लार्ज ग्रुप ऑफ ऑडियंस से, लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल से कम्युनिकेट करते हैं. एंड जो हमारा न्यूज़पेपर, जैसे न्यूज़पेपर के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं, रेडियो के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं, वीडियोज़ के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं एंड टेलीविजन के थ्रू. सो दीज आर कॉल्ड रेडियो, टेलीविजन, वीडियो एंड टेलीविजन, न्यूज़पेपर आर कॉल्ड कम्युनिकेशन मीडिया. एंड जर्नलिस्ट, न्यूज़ रीडर, एडवर्टाइजर्स, पब्लिक रिलेशन पर्सन्स एंड इवन कैमरा क्रू, जिनको हम कम्युनिकेशन प्रोफेशनल्स बोलते हैं. आप भी, जैसे आप अब BJMC करोगे, 3 साल बाद आप भी किसी न्यूज़पेपर ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे. सो आप जो जर्नल, आप एज अ जर्नलिस्ट वर्क करोगे, आप एज अ कैमरा पर्सन वर्क कर सकते हो, आप पब्लिक रिलेशन ऑफिसर वर्क कर सकते हो. तो आपको कम्युनिकेशन प्रोफेशनल बुलाया जाएगा. नाउ कम टू द डेफिनेशन ऑफ कम्युनिकेशन. Communication can be described as an act of transmission of ideas, thought, belief, knowledge, and opinion. Transmission, that means from sender to receiver. सपोज आपको अपने फ्रेंड से एक मीटिंग रखनी है, आप मिलना चाहते हो अपने दोस्तों से, तो आपने एक, आप एक मीटिंग प्लान कर रहे हो, तो आप मेन उसके होस्ट हो, तो आप अपने फ्रेंड्स लोगों को एक मैसेज सेंड कर दोगे, लेट्स पार्टी एट 5 PM टुमारो. ओके, सो यू विल बी द सेंडर. और अगर आपने अपने 5 दोस्तों को वो भेजा है, देन द 5 of them विल बी द रिसीवर्स. सो उसमें आप का जो आइडिया है पार्टी का, वो आपने उनको क्या कर दिया, कम्युनिकेट कर दिया. व्हाट्सएप पे उन्होंने मैसेज देख लिया, आपने उनको फ़ोन कॉल करके बता दिया, तो उन्होंने का मैसेज देखा, तो ये आपने उनको कम्युनिकेट कर दिया कि हम कल पार्टी करेंगे. Now, according to Joseph A. DeVito, communication refers to the act by one or more person of sending and receiving messages distorted by noise within a context with some effect and with some opportunity for feedback. Ab, Joseph A. DeVito, जो हमारे रिसर्च स्कॉलर हैं कम्युनिकेशन में, उन्होंने जो डेफिनेशन दी है उनके अकॉर्डिंग ये एक एक्ट है बिटवीन वन एंड मोर पर्सन, जो कि प्रोसेस है सेंडिंग एंड रिसीविंग मैसेजेस का. मैसेजेस जैसे कि आपने बोला, जैसे मैंने अभी बताया कि आपने अपने फ्रेंड से बोला कि कल हम पार्टी करते हैं. ओके, देन वो मैसेज उन तक पहुंच गया. अब इन्होंने ये बोला डिस्टॉर्टेड बाय नॉइज. अब नॉइज क्या है? नॉइज इज अ काइंड ऑफ एनी डिस्टर्बेंसेस द सेंडर एंड रिसीवर कैन फेस, either in the message, in the voice, in the channel, in the sender and receiver ends. So the noise can be anything. आपका वो आपका connection में problem हो सकती है, मे बी जो आपने बोला वो उसको clearly सुनाई नहीं दिया, आपने धीमे बोला, या फिर उसके जो आपका friend है उसके जो receiver end पे आपके उसके phone में अगर कुछ problem है, या फिर कुछ नेटवर्क इशू और आपका फोन कट गया, दैट विल बी द नॉइज. विद इन अ कंटेक्स्ट, दैट मीन्स कि किसी ना किसी पर्टिकुलर चीज को लेके आपने, किसी ना किसी पर्टिकुलर कंटेक्स्ट को लेकर के आपने उससे कम्युनिकेट किया. एंड विद सम अपॉर्चुनिटी फॉर फीडबैक, अगर आप फोन पे उसको क्या कहते हैं मैसेज देर फोन पे बात करो, तो डेफिनेटली यू विल गेट अ फीडबैक फ्रॉम योर फ्रेंड दैट ही और शी विल अटेंड योर पार्टी, या योर प्लान विल बी सक्सेसफुल और नॉट. योर फ्रेंड विल टेल की ही विल कम और शी विल कम और नॉट. ओके, तो दिस इज अ फीडबैक. Now, another definition is communication is defined as a process of understanding and sharing meaning. This is the definition given by Pearson J and Nelson P. So, according to them, communication is defined as a process of understanding and sharing meaning. इनका कहने का मतलब है communication तब होता है जब हम कोई चीज जो share करते हैं, that means जो हम share करते हैं और understand करते हैं, that is your communication. Now, according to Wilbersham, very famous theorist, communication is a mechanism through which human relationship exists and develop. Very true. Communication ही एक ऐसी चीज है जिससे कि हम human relationship हैं अभी तक और आगे develop होते हैं. जब हम बात करते हैं तभी हम, जब किसी से फर्स्ट
बात करते हैं तो हमारी फ्रेंडशिप होती है, जब हम बात करते रहते हैं हमारी फ्रेंडशिप और स्ट्रांग होती है, और वो जो हमारा रिलेशनशिप है वो और ज्यादा स्ट्रांग होता रहता है। हम कहते हैं ना हमारा फ्रेंड है 5 साल पुराना, 6 साल पुराना, तो वो कैसे है? जब हमने आज तक उससे कम्युनिकेशन रखा है, जब हमने उससे आज तक उससे कांटेक्ट में रहे हैं, तभी तो वो हमारा 5 साल, 6 साल, 7 साल पुराना दोस्त है। अगर हम उससे कम्युनिकेशन में नहीं रहते तो वो कैसे, हम कैसे कह सकते कि वो हमारा इतना पुराना दोस्त है? आज भी आपके ऐसे बहुत सारे आपके जानने में आपके फ्रेंड्स रहे होंगे जिनसे आपने एक टाइम तक आपकी फ्रेंडशिप रही होगी, शायद अब आपके कांटेक्ट में ना हो क्योंकि आप लोगों ने एक दूसरे से कम्युनिकेशन ही नहीं रखा। सो दिस डेफिनेशन इज रियली ट्रू दैट कम्युनिकेशन इज अ मैकेनिज्म थ्रू विच ह्यूमन रिलेशनशिप एग्जिस्ट एंड डेवलप। सो this is your process of communication, like how communication takes place. So you can see in the diagram there is a sender, message, channel and receiver and feedback and context. So the sender is the person who sends the message. It can be anything. It can be an information, it can be an emotion, it can be a feeling, it can be an idea, it can be an opinion, anything. Sender will plan a message. That means how will he give the message, like through WhatsApp, through text. So if through text or through WhatsApp, he or she will write it down. Okay, will use the word in the form of language, in the written form. If the sender is communicating through WhatsApp or text, message will be the symbols, text and emojis. Anything can be a message. Message can be, for example, message can be a information, a idea, emotion, like aapka friend, koi friend hai jo, like sender is your friend जिसने आपको मैसेज दिया कि कल कॉलेज चलते हैं, सो द मैसेज विल बी कल कॉलेज चलते हैं। चैनल इज योर टेक्स्ट, व्हाट्सएप और फोन कॉल, द रिसीवर विल बी यू। ओके, देन फीडबैक यू विल गिव व्हाट, आर यू कमिंग और नॉट। ओके, एंड कंटेक्स्ट विल बी द कॉलेज, like कि the context is college की, college से related बात है कि college कल चलना है या नहीं चलना है। okay, so in this diagram you can see the communication process: encoder, sender, encoder, decoder, message and the sender. That means sender will encode the message, plan the message, and the receiver will decode. That means the decoder will interpret, understand the message. Now you can see here clearly the elements of communication. Sender is your friend, medium is the phone, receiver is another friend, and the message you can see. Movies start at 9. Can you drive us? Yeah. Be there at 8:30. So, be there at 8:30 is a feedback. Sender is typing the message, giving the message. The medium is the phone, means the giving the message through the phone, and the receiver receives the message. He got the, she got the message. And the message is movies start at 9. Can you drive us? Okay. And the receiver will again give the feedback. Message her again. Yeah, will there by 8:30. So that will be the feedback.
So now we will study the elements of communication in detail. Communicator, जिसको हम sender और encoder भी कहते हैं. He, she is the only one who initiate the communication process. An effective communication depends on the communication skills, knowledge level and attitude of the communicator and how he desire to affect his receiver. अब जो communicator होता है उसको हम sender और encoder भी बोलते हैं. वो सबसे पहला पर्सन होता है जो कि कम्युनिकेशन प्रोसेस को स्टार्ट करता है, और एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन तभी हो सकता है जो जबकि जो एक जो सेंडर है उसकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हो वो बहुत अच्छी हो. मींस उसको अच्छे से बोलना आता हो, उसको मैसेज टाइप करना, उसको मैसेज प्लान करना आता हो, उसका नॉलेज लेवल अच्छा उसका नॉलेज लेवल होना चाहिए. ओके, सो कम्युनिकेटर का जो एटीट्यूड होता है, अगर पॉजिटिव एटीट्यूड है तो वो बहुत अच्छे से कम्युनिकेट करेगा. सो एटीट्यूड यहाँ पे बहुत डिपेंड करता है, कम्युनिकेटर का एटीट्यूड बहुत डिपेंड करता है कि मैसेज कितना इफेक्टिवली आपके रिसीवर के पास पहुंचेगा. नाउ सेकेंड आपका जो एलिमेंट है वो है इनकोडिंग. दैट इज इनकोडिंग, दैट इज ऑन सेंडर्स पार्ट, दैट मीन्स कम्युनिकेटर्स पार्ट. So here encoding means that the message is translated into language that I told you before. कि जो जो communicator सोच रहा है कि ये message मुझे देना है. Like मैं sender हूँ अभी यहाँ पे, तो मुझे आप लोग को communicate करना था. That means ये lecture देने थे. So इन lectures को देने से पहले मैंने आपके जो आपके notes हैं उनको इनको जो message है message that means यहाँ पे जो message है वो notes है. प्रिंसिपल्स ऑफ कम्युनिकेशन के. ओके, सो मैंने उन उन उस मैसेज को दैट मीन्स नोट्स को इनकोड किया कि कैसे मैं अपने कम्युनिकेशन को थ्रू दिस लेक्चर, मतलब आपके नोट्स को कैसे मैं प्लान करूँगी. सो मैंने उसमें पीपीटी बनाई. पीपीटी में मुझे क्या क्या चीज़ें रखनी है, कौन कौन सी इंफॉर्मेशन रखनी है, क्या क्या एग्जाम्पल्स रखने हैं, द एवरीथिंग वो सब आपका इनकोडिंग में आएगा. ओके, सो इनकोडिंग मीन्स दैट द मैसेज इज ट्रांसलेटेड इनटू अ लैंग्वेज और कोड सूटेबल फॉर द सूटेबल फॉर ट्रांसमिशन टू द इनिशिएट इंटेंट सॉरी स्टूडेंट्स और कोड सूटेबल फॉर ट्रांसमिशन टू द इंटेंडेड रिसीवर्स. It is a formulation of message in the communicator's mind, that is the communicator not only translate his purpose into a message but also decide on the medium to communicate his planned message, like now speaking, writing, gestures. Okay, तो ये आपके examples हैं कि वो कौन से medium को वो choose करेगा, speaking, writing और gestures. सो इनकोडिंग इज द प्लानिंग ऑफ द मैसेज. मीन्स जो आप सोचते हो, जो आपने दिमाग में सोचा है कि मुझे ये चीज़ कन्वे करनी है, सो उस पर्टिकुलर मैसेज को आप ट्रांसलेट करते हो एक फॉर्म में, एक लैंग्वेज में, एक कोड में. ओके, अगर आप अपने दिमाग में सोचोगे मुझे इसे ये कहना है, तो आप उसको आपका दिमाग तो वो नहीं पढ़ सकता. सो आपको अपने मैसेज को उसको बोलना पड़ेगा, उसको आपको कम्युनिकेट करना पड़ेगा. सो कम्युनिकेट करने के लिए ईदर यू विल speak or you will write. So you whatever you will speak, what word you will choose, that will come under encoding, or whatever you will write that will come under your encoding. आप उसमें emojis use करोगे, आप उसमें text use करोगे, आप उसमें diagrams use करोगे, आप उसमें art use करोगे, that will all come under your encoding. Now message. What is message? A message is what a communicator actually produces for transmission using spoken or written words. Photographs, painting, films, posters, etc. The success of communication therefore depends on what we say and how we say it. So message tabhi successful hota hai
सॉरी मतलब आपका मैसेज भी तभी सक्सेसफुल होता है, आपका कम्युनिकेशन भी तभी सक्सेसफुल होता है, वो डिपेंड करता है कि आप क्या बोलते हैं और आप किस तरीके से उसको अपने रिसीवर तक पहुंचाते हैं. तो मैसेज कैन बी योर इंफॉर्मेशन, मैसेज कैन बी योर आइडिया, मैसेज कैन बी योर फीलिंग, मैसेज कैन बी योर इमोशन, मैसेज कैन बी योर ओपिनियन, मैसेज कैन बी एनी थिंग. नाउ कम टू द फोर्थ पार्ट, दैट इज योर चैनल. सो अब हमने सेंडर ने अपना मैसेज प्लान कर लिया, इनकोड कर लिया. अब वो भेजेगा कैसे, कौन से फॉर्म के थ्रू भेजेगा, किस तरह, कौन क्या चैनल होगा उसका. सो चैनल और मीडियम, इट इज द रूट और व्हीकल अलोंग विच द मैसेज इज ट्रांसमिटेड फ्रॉम अ सेंडर टू रिसीव. नाउ फॉर एग्जाम्पल, When you talk to a friend, the sound wave that carry your world constitute the channel. When you write something, the piece of paper becomes the channel. Newspaper, magazines, radio, television, and internet becomes a channel in mass communication. So very simple, channel and medium. What is it? What it is? हम जिस वे से, हम जिस मीडियम से अपने मैसेज को अपने रिसीवर तक पहुंचाएंगे, दैट इज योर चैनल. एग्जाम्पल में दिया हुआ है, जब आप अपने दोस्त से अगर सामने आप फेस टू फेस बात कर रहे हो, सो जो साउंड वेव होती हैं वो कैरी करती हैं आपके वर्ड्स को. ठीक है, जो आपके वर्ड्स होते हैं, जो आपके शब्द होते हैं, उनको वो कैरी करती है और वो चैनल होता है और आप वो साउंड वेव्स के थ्रू पहुंचते हैं. वर्ड कॉन्स्टिट्यूट द चैनल. व्हेन यू राइट समथिंग, द पीस ऑफ पेपर, जब आपको अगर कुछ लिख के अपना अपने अपने फ्रेंड या अपने किसी भी रिलेटिव या किसी भी रिसीवर तक अपनी बात पहुंचानी है, और जब आप उसको लिख के देते हो, तो जिस पे आप लिखते हो, तो जो पीस ऑफ पेपर है बिकम्स द चैनल. सो सेम गोज फॉर द मास कम्युनिकेशन प्रोसेस, लाइक न्यूज़पेपर, जो कि बहुत नंबर ऑफ लोगों तक पहुंचता है एट अ टाइम, सेम डे पे, एंड मैगजीन्स, रेडियो, टेलीविजन एंड इंटरनेट, जो कि मास कम्युनिकेशन का चैनल है, जिसके थ्रू मास ऑडियंस तक इंफॉर्मेशन और नॉलेज पहुंचती है. So now the fifth element is context. Communication always takes place within a context. It can either restrict or stimulate the communication process. Communication in a classroom, funeral, home, restaurant and park will be entirely different. That means कि जब भी हम communicate करते हैं तो किसी ना किसी context पे करते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट कंटेक्स्ट में जो हमारा कम्युनिकेशन होता है वो क्या होता है, डिफरेंट होता है. जब हम क्लासरूम में कम्युनिकेट करते हैं, सो हमारा जो कम्युनिकेशन होता है वो डिफरेंट होता है. वो टीचर होती है, तो टीचर से हमें टीचर से क्लासरूम के अंदर जिस तरीके से हम कम्युनिकेट करते हैं, और टीचर के सामने अपने क्लासमेट से जिस तरीके से हम कम्युनिकेट करते हैं, दैट इज टोटली डिफरेंट. और जब हम क्लास के बाहर, या फिर टीचर अगर क्लास में नहीं है, तो हम किस तरीके से कम्युनिकेट करते हैं, दैट इज टोटली डिफरेंट. एंड लाइक इन दिस एग्जाम्पल ऑल्सो, कम्युनिकेशन इन अ क्लासरूम, फ्यूनरल, होम, रेस्टोरेंट एंड पार्क विल बी इंटायरली डिफरेंट. ऑफकोर्स ऑब्वियसली, रेस्टोरेंट में अगर हम जाते हैं तो हमारा एक कम्युनिकेशन जो होता है वो एकदम ही डिफरेंट होता है. हम पार्क में जाते हैं तो हम अलग तरीके से कम्युनिकेट करते हैं, एंड जब हम किसी के फ्यूनरल पे जाते हैं तो हम अलग तरीके से कम्युनिकेट करते हैं, जो हमारा एक कम्युनिकेट करने का तरीका होता है. जब हम किसी के बर्थडे पे जाते हैं तो अलग तरीके से कम्युनिकेट करते हैं. सो कम्युनिकेशन हैपन्स इन अ कंटेक्स्ट, takes place within a context. Now the sixth element is receiver. He, she is a recipient of the message and must possess the same orientation as the communicator. If the receiver does not have the ability to listen, to read, to think, he will not be able to receive and decode the message in the manner the communicator wants him to.
For effective communication, the receiver is the most important link in the communication process. So, जो आपका sender है, जो message भेजता है, उसको जो receive करता है, वो आपका क्या होता है? Receiver. So, इसमें जैसे आपका इसमें जो आपका text दिया हुआ है, इसमें बताया गया है, the receiver does not have the ability to listen, read, to think, will not be able to receive and decode the message. Yes, in the manner the communicator wants it. अगर हम हम आपसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, मैं बोल रही हूँ आप, सो द थिंग इज जो हमारा जो रिसीवर होगा, हम अगर हम ऐसे किसी रिसीवर को ये मैसेज दें जो सुन नहीं सकता है, बोल नहीं सकता है, तो उसे ये कोई रेलिवेंट नहीं है, उसको नहीं समझ में आएगा. सो उसको साइन लैंग्वेज समझ में आएगी, तो उनसे जो कम्युनिकेट करेंगे वो साइन लैंग्वेज के टीचर करेंगे. सो यहाँ पे रिसीवर तक वो बात तभी इफेक्टिवली पहुंच पाएगी जब वो सुन सकता है, देख सकता है, बोल सकता है और अंडरस्टैंड कर सकता है. सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो जो सेंडर और रिसीवर का जो ओरिएंटेशन है वो आपका सेम होना चाहिए. नाउ the seventh element is your decoding. Decoding is in the receiver's end. Like encoding is in the sender's end, so decoding is in the receiver's end. So decoding is an interpretation of the message by the receiver. Actually, the receiver looks for the meaning in the message, which is common to both the receiver and the communicator. The act of understanding or comprehending a message is referred to as decoding. So here decoding means understanding of the message or interpretation of the message. अब आपके फ्रेंड ने अगर आपको एक मैसेज किया व्हाट्सएप पे, आपको उसने टेक्स्ट किया व्हाट्सएप पे, सो आप उसको देखते हो, रिसीवर उसको देखता है और वो पढ़ता है, उसे पढ़ता है, दैट मीन्स वो डिकोड कर, जब वो पढ़ता है तो वो उसे डिकोड करता है, समझने की कोशिश करता है. अगर उसने कोई स्माइलीज भेजे होते हैं या कोई एब्रीविएशन भेजी होती है तो वो उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करता है, समझने की कोशिश करता है. सो डिकोडिंग हेयर इज इन द रिसीवर्स एंड वेयर द रिसीवर ट्राई टू अंडरस्टैंड द मैसेज और ट्राई टू इंटरप्रेट द मैसेज. फॉर एग्जाम्पल, वेन वी स्पीक वी आर पुटिंग आर आइडियाज इन टू साउंड वेव्स. जब हम बोलते हैं तो हम अपने आइडियाज को साउंड वेव्स में कन्वर्ट कर देते हैं, इनकोडिंग हो जाती है. हम उन वर्ड्स का जो यूज करते हैं या किस तरीके से हम अपने मैसेज को एक्सप्रेस करेंगे, दैट इज ऑल डिकोडिंग. सो बाय ट्रांसलेटिंग साउंड वेव्स इनटू आइडियाज वी आर टेकिंग देम आउट ऑफ द कोड दे आर इन एंड हेंस डिकोडिंग. आपने एक चीज बोल दी, अपने आइडियाज को, जो आपका आइडिया था या आपका कोई भी आपकी फीलिंग्स थी, वो आपने आप शब्दों के चयन के साथ उसको बोल दिया, राइट. अब जब वो आपने बोला तो सामने वाले ने वो सुना, जब वो उसने सुना तो वो उसने क्या किया, डिकोड किया कि आपने क्या बोला. सिमिलरली व्हेन वी रीड अ टेक्स्ट, वी आर डिकोडिंग द रिटन सिंबल ऑफ द लैंग्वेज. यस, जब हम किसी चीज को पढ़ते हैं तो हम उसे उसका जो रिटन लैंग्वेज होती है, सिंबल्स होते हैं, एब्रीविएशंस होती है, उसको समझने की कोशिश करते हैं. दैट मीन्स हम वो उसको डिकोड करने की कोशिश कर रहे हैं. जब हम लिखते हैं कोई चीज तो हम उसको अपने आइडियाज को कैसे लिखेंगे, वो इनकोडिंग होता है. हम कौन सी लैंग्वेज यूज करेंगे, कौन सा वर्ड यूज करेंगे, किस तरीके से अपने मैसेज को प्लान करेंगे, दैट इज इनकोडिंग. अब हमने इनकोड अपना मैसेज कर दिया, हमने हमने सेंड कर दिया, अब रिसीवर के एंड पे डिकोडिंग होगी कि रिसीवर उसे समझेगा. वो उसे या तो अगर कोई चीज़ हमने स्पीक हमने बोली है तो वो उसे सुन के डिकोड करेगा, अगर हमने कोई चीज़ लिखी है तो वो उस टेक्स्ट को पढ़ के समझेगा, लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करेगा, वर्ड को समझेगा, वर्ड की मीनिंग को समझेगा, सिंबल्स अंडरस्टैंड करेगा और वो पूरे मैसेज को डिकोड करेगा. दैट मीन्स अंडरस्टैंड करेगा और इंटरप्रेट करें. Now the eighth element is feedback. Feedback is the information that is fed back to the source is known as feed. That means आपने sender ने एक message दिया, कोई information दी receiver को,
वो रिसीवर तक पहुंच गई, रिसीवर ने बोला कि मुझे वो इन्फॉर्मेशन मिल गई या मुझे वो चीज़ आपका आइडिया समझ में आ गया। तो जब उन्होंने बैक किया कि मुझे आपका आइडिया समझ में आ गया या आई गॉट योर इन्फॉर्मेशन, आई विल बी देयर, दैट मीन्स कि आपको जो सेंडर है जिसने मैसेज भेजा है उसको वो फीडबैक मिल गया है। फीडबैक इज द रिस्पॉन्स और एक्नॉलेजमेंट ऑफ रिसीवर टू द कम्युनिकेटर्स मैसेज। सपोज आपने अपने फ्रेंड को कोई गिफ्ट दिया, एक लेटर दिया हैप्पी न्यू ईयर का, आपने उनको भेजा, उनको पोस्ट किया और फिर आपके पास एक मैसेज आया, थैंक्स फॉर द कार्ड और थैंक्स फॉर द गिफ्ट, आई रिसीव्ड इट। दैट मीन्स कि आपको फीडबैक मिला कि हाँ मेरा जो मैसेज है, मेरा जो गिफ्ट है, मेरी जो विशेज हैं वो उस तक पहुँच गई। फीडबैक does provide an opportunity to evaluate what is right or wrong about a particular communication. So feedback से हमें ये भी पता चलता है कि जो हमने message दिया है या जो हमने information दी है, जो हमारा idea है, any message, any information, वो particular जो receiver है हमारे, वो उसको सही लगा या नहीं लगा, उसको समझ में आया या नहीं आया। फॉर एग्जाम्पल अभी ये जो मैं आपको लेक्चर दे रही हूँ ये आप तक पहुँचेगा, सो आप जब आपसे मुझे तब फीडबैक मिलेगा जब आप स्टूडेंट्स मुझे बताओगे कि ये लेक्चर आपको या ये लेक्चर आपको समझ में आया या नहीं आया, या क्या क्या पॉइंट्स आपको समझ में आए और क्या पॉइंट्स आपको नहीं समझ में आए। सो आई विल गेट द फीडबैक देन कि मेरा जो कम्युनिकेशन था उसमें क्या क्या प्रॉब्लम थी या फिर क्या क्या चीज़ें मिसिंग थी। देन ओनली आई विल बी एबल टू अंडरस्टैंड और आई विल बी एबल टू नो कि क्या क्या प्रॉब्लम इस लेक्चर में रही होंगी या मेरे जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें ये लेक्चर समझ में आया या नहीं आया। नाउ द नेक्स्ट एलिमेंट इज नॉइज, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट। नॉइज इन कम्युनिकेशन रेफर्स टू एनीथिंग दैट डिस्टॉर्ट और इंटरफेयर्स विद द मैसेज। द स्क्रीचिंग ऑफ अ पासिंग कार प्रिजडाइजेस, बायस, पुअर ग्रामर एक्सेट्रा इंटरफेयर with the effective and efficient transmission of message from the sender to the receiver. So noise, अब यहाँ पे any kind of disturbance हो सकता है जो आपके communication process को distort करता है। Suppose ये lecture आप तक पहुँचा, आप ये lecture सुन रहे हो और अचानक से आपके laptop की battery चली जाती है या फिर बत्ती चली जाती है, light चली जाती है, fan off हो जाता है। तो fan off होना भी आपका ध्यान उधर जाएगा, दैट मीन्स वो एक तरीके की नॉइज है। या फिर फिजिकल डिस्टर्बेंसेस, सपोज अभी अगर मैं बात करूँ राइट नाउ कि अभी मैं एक लेक्चर दे रही हूँ और पीछे से कोई आ जाए, तो दैट विल बी अ नॉइज, दैट विल बी अ डिस्टर्बेंस। सेम गोज फॉर यू, इफ यू आर गोइंग थ्रू दिस लेक्चर एंड कोई आपको आवाज़ दे आपके घर पे, कोई भी आपके मम्मी पापा या कोई भी चला आए, तो आप एकदम से क्या हो जाओगे, डिस्टर्ब हो जाओगे, दैट इज नॉइज, दैट इज डिस्टर्बेंसेस। ओके, सो कहीं ना कहीं जो नॉइज है आपका वो आपके कम्युनिकेशन प्रोसेस को कहीं ना कहीं इनएफिशिएंट बनाती है, आप डिस्टर्ब हो जाते हो, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते हो। और ये जो एलिमेंट है ये आपके कम्युनिकेशन प्रोसेस में कहीं ना कहीं कभी ना कभी आता ही है। ओके, सो थैंक यू स्टूडेंट, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस लेक्चर। आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। दिस इज द सब्जेक्ट प्रिंसिपल्स ऑफ कम्युनिकेशन। सो टूडे वी हैव टॉक्ड अबाउट द बेसिक्स ऑफ कम्युनिकेशन, जो कि ये हमारा फर्स्ट लेक्चर है। सो दिस इज द फर्स्ट लेक्चर, हमने इसमें बेसिक्स पढ़ा है कम्युनिकेशन का। अब जो हम इसके बाद जो लेक्चर टू पढ़ेंगे, सो हम इससे आगे पढ़ेंगे कि अब कम्युनिकेशन के क्या क्या एलिमेंट हैं और धीरे धीरे कम्युनिकेशन कैसे आगे बढ़ता है और उसके और क्या क्या काइंड ऑफ कम्युनिकेशन है, what are the types of communication आर देयर। सो इन द नेक्स्ट लेक्चर we will discuss that topics. Thank you for watching this lecture 1.